अरे भाई साहब ये कौन सा मच्छी वाले है? ये हार बना। हार बना। हाँ जी। भाई ये पहली बार देख रहे हैं, इतना बढ़िया। ये मतलब काटा होता है क्या इसमें? हाँ, काटा नहीं है, सिंगल काटा। सिंगल काटा वाला है भाई, जबरदस्त मच्छी है। ये पहली बार देख रहा है भैया। आप लोग यहाँ पे मतलब इस मच्छी का क्या नाम बोलते हो मुझे कॉमेंट में जरूर बताना। बहुत खतरनाक लगा, दांत बहुत खतरनाक है ये हार बना नाम है इसका? हार बना। हार बना। ये क्या तालाब में होता है ना नदी में होता है? नहीं, वो फिश टैंक में रहता है। अच्छा, फिश टैंक में रहता है भैया। कैसे आ गया आपके पास ये? ये मैं खरीद के लाया था 3,000 में। 3,000 में खरीद के लाया? इतना महंगा होता है ये? हाँ जी। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूले। मर गया है। मर गया वो? हाँ जी। ओके भाई।